ये देखो, ये आ गए हैं, टकटकी लगा के देख रहे हैं। और ये पता है क्या चीज़ देख रहे हैं? खंबे पे पैर अटा के बैठ गए हैं। और इनकी निगाह ना सिर्फ इन्हीं पे है कि ये अब नीचे कैसे हैं। ये एनी का है ना फ्रेंड है, और एनी पता है कहाँ बैठी है आज? देखो वो बांध रखी है। एनी इधर देखना। बस वहीं बैठ जा, बैठ जा, कोई इशू नहीं, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा। नहीं, कुछ नहीं बोलना इनसे। और देखो इसकी निगाह तो अभी भी नहीं पैरेट पे है। वो एक्टिव हो गई अपनी एनी। देखो वो भी देख के उन्हीं को ही भौंक रही है।